after reopening just this Monday, all the Delhi schools will once again be closed from tomorrow due to the severe air pollution. Now, Delhi schools will remain shut till further notice. This decision came shortly after the Supreme Court pulled up the Delhi government for reopening schools despite pollution, asking why children are being actually forced to go to schools. Now, Gopal Rai, Delhi Environment Minister, says that citing the possibility of pollution levels going down in the national capital, the government decided to open schools. But the pollution level is increasing. Supreme Court will hear the matter once again tomorrow. एक्शन प्लान तो जो है उनमें लगातार, चाहे वो डस्ट पोल्यूशन को लेकर के, व्हीकल पोल्यूशन को लेकर के, सरकार लगातार काम कर रही है। जहां तक स्कूलों की बात है, उसके लिए अभी निर्णय लिया गया है कि स्कूल को जो है कल से बंद किया जाएगा। सभी क्लासेस कल से बंद रहेंगे? कल से सभी स्कूल बंद होंगे। Only when there is legal cracking of whip and no less than the Supreme Court that we see these agencies really swing into action. Incidentally, today the Supreme Court making some very terse observations. We have seen lamentations come in from the Supreme Court in one hearing after another. And today was no exception, where the Supreme Court said that it almost seems like a waste of time, given the fact that nothing really is transpiring on ground vis-a-vis results. They have all amounted to a cipher, so to speak. And if all agencies, as they claim before the Supreme Court, are working to really bring down the spike in air pollution, then why is it that nothing is reflecting on ground? Because the AQI levels continue to be off the charts. And this is what the Supreme Court also went ahead and observed, or rather slammed the Delhi government on, saying that people are working from home. How is it that schools have opened for children in these conditions? So as things stand today, again, there was a series of lamentations coming from the Supreme Court, where the top court clearly said as to how all these efforts, it seems, is amounting to a cipher. On-ground results are really not reflecting. And today the matter has been poised in such a crucial way by the Supreme Court that the top court of this country will convene specially at 10 a.m. tomorrow morning to take stock of the specifics that these governments, from the central government to the Delhi government, let me bring in Aparajita Gautam, that is the president of the Delhi Parents Association, joining us here. Thank you so much for taking the time and speaking to Mirror Now. Your own view on this, because it seems that every time the Supreme Court brings up the fact that certain strict decisions have to be taken, the first thing that happens is schools get shut down. Obviously, pollution levels going up are, you know, a cause of concern. But as part of the Parents Association, what is your own view on this? यहाँ पे जस्ट हम सबसे पहले तो ये कहना चाहेंगे, गवर्नमेंट का जो फेलियर है वो जो है उसका भुगतान हमारे बच्चे कर रहे हैं. पहले तो वो कोविड की वजह से था, आज पॉल्यूशन की वजह से हो जाएगा. आफ्टर 15 और 20 डेज दोबारा से कोरोना का नया वेरिएंट हिट हो जाएगा. तो यानी कि ये वाला सेशन भी अगेन वो बच्चों का ऑनलाइन क्लासेस में जाएगा. यहाँ पर ये बात है कि आज अगर सुप्रीम कोर्ट ने लिया, इनफैक्ट ये डिसीजन तो दिल्ली गवर्नमेंट को खुद लेना चाहिए था. मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देती हूँ, जहाँ हरियाणा ने लास्ट वीक ही मना कर दिया था हम स्कूल खोलेंगे, उन्होंने स्कूलों को बंद करने का ही ऐलान कर दिया था. दिल्ली गवर्नमेंट को जबरदस्ती था स्कूल खोलना, तब भी हमने कहा था कि गवर्नमेंट को अभी कुछ दिन रुक जाना चाहिए, पॉल्यूशन लेवल कम हो जाना चाहिए, तभी वो ओपन करें. और उसके अलावा जो कोविड केसेस का भी हम देख रहे हैं, ओमिक्रॉन नया जो वेरियंट आ रहा है, ये सारा स्टडी करके ओपन कीजिए. ये क्या है, आज ओपन करते हो, नेक्स्ट डे क्लोज करते हो, फिर ओपन करते हो, क्लोज करते. आप गवर्नमेंट बिल्कुल नहीं समझना चाह रही है कि बच्चों के ऊपर मेंटल प्रेशर किस टाइप का पड़ रहा है. दूसरी मैं इसमें ऐड करना चाहूंगी, आज सुप्रीम कोर्ट ने जैसे आज दिल्ली गवर्नमेंट को बोला, हरियाणा में भी स्कूल बंद है, यहाँ पर भी बंद है, तेलंगाना और साउथ में अगर हम लोग चले जाते हैं तो वहां पर भी ड्यू टू फ्लड आपका स्कूल्स बंद हो गए हैं. अब आप ये मुझे बताइए, 10th और 12th के बच्चों के बारे में किसी ने सोचा कि वो बोर्ड के एग्जाम्स कैसे देंगे, किस प्रकार दे पाएंगे? वो बच्चे जिनके स्कूल्स बंद हो गए हैं, मैं अगर साउथ इंडिया की बात करूं या दिल्ली और एनसीआर की बात करूं, कि क्या हमारे 10th और 12th के बच्चों के पास कुछ स्पेशल इम्यूनिटी पावर है जिससे वो पॉल्यूशन से या बाकी चीजों से बच पाएंगे? तो गवर्नमेंट इन सब चीजों के लिए या सुप्रीम कोर्ट इन सब चीजों के लिए सोच क्यों नहीं रही है?
जी बिल्कुल, तो आपको ये कहना है कि बहुत ज्यादा टू एंड फ्रो हो रहा है ये पूरे डिसीजन पर, स्कूल्स खुलना चाहिए बंद होना चाहिए, और एक प्रॉपर जो है वो डिसीजन नहीं हो पा रहा है। यस, इस ये जो एक अनसर्टेनिटी वाला जो बना हुआ है, इसमें मैं ऐड कर देती हूँ, अभी दिल्ली में यूटीज चल रहे हैं, बच्चों के एग्जाम्स चल रहे हैं, एक तरफ जहाँ पे स्कूल्स ने बोल दिया कि नहीं तुम्हें स्कूल आके ही एग्जाम देना है और फोर्स कर रहे हैं, कंसेंट तो दूर की बात है, यहाँ पर हम एसओपी की बात करें, बहुत सारी चीजों की बात कर रहे हैं और एसओपी या कोविड प्रोटोकॉल तो सब जगह पे जीरो है। आज अचानक से स्कूल बंद होता है तो क्या स्कूल बच्चों को वाकई में ऑनलाइन क्लास लेने देंगे या ऑनलाइन एग्जाम करने देंगे? तो आप बच्चों की मेंटालिटी को सोचिए, बच्चों को कंफर्टेबली उनके एग्जाम्स कंप्लीट करने दीजिए, रादर ये बार बार सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद वो डिसीजन ले रहे हैं, इनका अपना कोई प्लान नहीं है अगर हम लोग इसको क्लोजली वॉच करें तो। जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है, जो मेंटल स्टेट होता है कि अभी ऑनलाइन से हम स्कूल जाना शुरू कर रहे हैं तो उसका जो मेंटल स्टेट होता है बच्चा का, वापस इट गोज बैक टू यू नो हैविंग this kind state of mind to get into online classes and that to and fro can be very confusing. Lekin Aprajita ji, jo dusra hai jo Delhi government ka kehna hai ki unko laga ki pollution ke levels kam hone wale hain aage jaate, isliye unhone schools open karne ka faisla liya, lekin wo hua nahi aur pollution levels jo hai matlab worsen hote gaye, to uski wajah se unko band karna pada wapas. Nahi wo theek hai, unka ye jo unko laga, उनको ऐसा आहास हुआ, उनको सपना आ गया, जब सारे डेटा अवेलेबल हैं, आज दिल्ली में या एनसीआर में हल्की बारिश हुई है, आज थोड़ा सा पोल्यूशन 2-3 दिन के लिए डाउन हो जाएगा, इस बीच दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या उन्होंने स्टेप्स उठाए, क्या क्या मेजर्स लिए, और आज की हम बात क्यों करें, पॉल्यूशन अचानक से आज नहीं आएगा ना, पॉल्यूशन तो पूरे साल चलता है, जब सारे साल आप वर्किंग करते, लाइक बच्चे जब एग्जाम्स की तैयारी करते तो पूरे साल स्टडी करते, सेम गवर्नमेंट को करना चाहिए, पूरे साल काम करेंगे तो पॉल्यूशन का हर साल हिट होना ये बंद हो जाएगा या लेवल कम हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि आज अचानक से हुआ इसलिए हो दिल्ली गवर्नमेंट को कुछ समझ नहीं आया, सी ये पूरी प्लानिंग होती है उनके साथ, उनके सामने पूरा का पूरा है, आज तुम नई नई योजनाएं निकाल लेंगे, मैं ये प्लान कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं होता है, हर किसी के लिए प्री प्लानिंग जरूरी होती है, आपको पता है कि ये जो प्रॉब्लम है अक्टूबर नवंबर के पास जाके हिट होगी, आप आज आप पराली के लिए कुछ नहीं कह रहे, आप ये देखिए पहले आप पराली पे डाल देते थे, दूसरे स्टेज पे डाल देते, आज आप दिवाली नहीं मनाने देते, पॉल्यूशन नहीं हो मतलब पॉल्यूशन नहीं बढ़ इससे आप दिवाली में पटाखे में चलाइए, एग्री हम तैयार है, आप वाहन मत निकालिए, एग्री हम तैयार है, बट आप ये बताइए जनता को आप लोग कितना निचोड़ के रखेंगे, आप अपनी तरफ से तो काम नहीं करना चाहते हैं, बट पॉल्यूशन लेवल को कम करने के लिए गवर्नमेंट और पूरी जो हायरार्की बनी हुई है, जो सिस्टम बना हुआ है जिसमें आम जनता जो इतना भारी टैक्स देती है उस पर काम करना चाहिए, और अंत में मैं ये कहूंगी जो भी काम करे वो ये सोच के करे कि देश का जो भविष्य है, बच्चे हमारे इस मूर्खतापूर्ण रवैये की वजह से बच्चे आज सफर कर रहे हैं। जी बिल्कुल प्रजिता जी, आपने बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें बोली है, वी हैव टू वेट एंड सी नाउ व्हाट द गवर्नमेंट डज डिसाइड विद रिगार्ड टू स्कूल्स रीओपनिंग। थैंक यू सो मच फॉर स्पीकिंग टू अस।